हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ मुबशिर। आज आपके लिए लेकर आया हूँ आईफोन की साउंड ट्रिक। इस ट्रिक की मदद से आप अपनी हैंड फ्री का साउंड ज़्यादा कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। आईफोन की हैंड फ्री नहीं बल्कि कोई से भी एयरबड्स हो गए या फिर हैंड फ्री हो गए, उसका साउंड आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। चलें आए बताता हूँ उस ऑप्शन को कैसे एक्टिवेट करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी ही वीडियो के लिए प्लीज़ शेयर कीजिए। सबसे पहले आप सेटिंग में चले जाएँ। सेटिंग के बाद साउंड एंड हैप्टिक में, उसके बाद हैंड फ्री सेफ्टी, फिर नीचे आके रिड्यूस लाउड साउंड को आप फिर अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर प्लीज़।